भोला के छोटे से गांव में एक शांतिपूर्ण सुबह, जहां भैंसें सुस्ती से चर रही हैं। हवा पक्षियों की चहचहाहट से भरी हुई है। भोला एक छड़ी के सहारे कोई धुन गुनगुनाता हुआ चल रहा है, जबकि उसकी भैंस काली सुस्ती से उसके पीछे चल रही है। भोला को गाना बहुत पसंद है, लेकिन जब वह गाता है तो उसकी भैंस काली हमेशा उलझन में दिखती है। भोला रुक जाता है, एक चंचल ग्रामीण धुन गाता है और काली हैरान होकर अपना सिर झुका लेती है। भोला को एक विचार सूझा, क्या होगा अगर काली गाना सीख जाए। वह ताली बजाता है और उत्साह से काली को इशारा करता है, जैसे कि वह संगीत की शिक्षा दे रहा हो। भोला एक सरल धुन गाता है, उम्मीद करता है कि काली उसके बाद उसे दोहराएगी। काली एक तक देखती रहती है, फिर जोर से मुंह बोलती है, जो पूरी तरह से बेसुरी होती है। गांव के लोग भोला की भैंस के गाने को लेकर उत्सुक होकर इकट्ठा होते हैं। एक बूढ़ा आदमी, बच्चों का एक समूह और एक मटकी लिए हुए महिला उसे देखने के लिए रुकते हैं। एक बच्चा चिढ़ाता है, भोला, क्या काली गांव के मेले की गायन प्रतियोगिता में शामिल होगी? भोला आत्मविश्वास से मुस्कुराता है, जबकि काली अपनी पूंछ हिलाती है। दृढ़ निश्चयी भोला ने काली को गायन की शिक्षा देना शुरू कर दिया। वह गाता है, फिर काली को दोहराने के लिए इशारा करता है। वह एक और अजीब सी आवाज निकालती है। भोला अलग अलग तरीके आजमाता है, ताली बजाना, सीटी बजाना और यहाँ तक कि बांसुरी बजाना भी। काली बांसुरी की आवाज सुनकर पलक झपकाता है, फिर जोर से छींकता है, जिससे भोला उछल पड़ता है। कई दिनों के अभ्यास के बाद काली संगीतमय ध्वनियां निकालना शुरू कर देती है। वह अपनी गर्दन को तानती है और एक गहरी लयबद्ध मू मू आवाज निकालती है। भोला उत्साह में उछलता है और घोषणा करता है, काली, तुम एक स्वाभाविक गायिका हो। वह गर्व से काली के सिर पर थपथपाता है, जबकि गांव वाले ताली बजाते हैं और खुशी मनाते हैं। भोला ने काली को गांव की गायन प्रतियोगिता में शामिल करने का फैसला किया। उसने गर्व भरी मुस्कान के साथ एक बड़े पंजीकरण पत्र पर काली का नाम लिखा। प्रतियोगिता आयोजक अविश्वास में भोला को देखता है। एक भैंस गाना? वह अपना सिर खुजलाता है, जबकि गांव वाले फुसफुसाते हैं और हंसते हैं। भोला काली की ट्रेनिंग को और तेज कर देता है, लेकिन यह आसानी से नहीं होता। अभ्यास करते समय काली गलती से पानी की बाल्टी को लात मार देता है। भोला आह भरता है, लेकिन हार मानने से इनकार करता है। हम अभ्यास करते रहेंगे, काली। वह अपना चेहरा पोंछता है और एक नया गाना गाता है, जिससे काली को उसका अनुसरण करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। कुछ गांव वालों को विश्वास नहीं होता कि काली गा सकती है और वे उसका परीक्षण करने का फैसला करते हैं। वे रात में चुपके से आते हैं और काली को भ्रमित करने के लिए अजीब आवाजें निकालते हैं। काली एकदम सही धुन के साथ जवाब देकर उन्हें आश्चर्यचकित करती है। वह भोला के गीत की धुन के साथ एक लयबद्ध मुमुमु निकालती है। गांव का मेला लोगों से खचाखच भरा है और उत्साह का माहौल है। दुकानें मिठाई बेच रही हैं, बच्चे गुब्बारे लेकर दौड़ रहे हैं और बैंड संगीत बजा रहा है। भोला काली को प्रतियोगिता के मंच की ओर ले जाता है। वह घबराई हुई है, लेकिन उत्साहित भी है। काली ने अपने गले में फूलों की माला पहनी हुई है और वह राजसी लग रही है। उद्घोषक पुकारता है, अगला नाम। भोला और उसका भैंसा काली। भीड़ में हंसी फूट पड़ती है और उत्सुकता से बड़बड़ाहट होती है। भोला अपना गला साफ करता है और धीरे से गाना शुरू करता है। काली को संकेत देता है कि वह भी उसके पीछे आए। काली भोला को देखती है, एक गहरी सांस लेती है और एक लंबी संगीतमय आवाज निकालती है। पूरा मेला मैदान एक पल के लिए शांत हो जाता है। लोग आश्चर्य से देखते हैं, उनके जबड़े खुले रह जाते हैं। फिर कोई ताली बजाना शुरू करता है, फिर कोई और। जल्द ही पूरी भीड़ जयकारे लगाने लगती है। बच्चे उछलने लगते हैं और बड़े बुजुर्ग सहमति से सिर हिलाते हैं। भोला और काली युगल गीत प्रस्तुत करते हैं। भोला गाता है और काली उसका अनुसरण करती है। काली अपनी पूंछ हिलाती है, हर स्वर को सटीक ढंग से गाती है। जज, जो एक बूढ़ा संगीतकार है, आंसू पोंछता है। यह अविश्वसनीय है। वह ताली बजाता है और खड़ा हो जाता है, भीड़ को तालियां बजाने का संकेत देता है। और गायन प्रतियोगिता के विजेता हैं भोला और काली। भोला खुशी से उछलता है, काली को कसकर गले लगाता है। भोला को एक सुनहरी ट्रॉफी मिलती है, लेकिन वह इसे काली के गले में डाल देता है।
काली पलक झपकाती है, फिर एक छोटी गर्व से मुंह निकालती है। उस रात बाद में भोला काली के पास बैठता है, उसके सिर को सहलाता है। वह फुसफुसाता है, देखा काली, अपने आप पर विश्वास करो और कुछ भी संभव है। काली एक खुश संगीतमय मुंह निकालती है, यह साबित करती है कि वह समझती है। भोला मुस्कुराता है, एक संतुष्ट मुस्कान के साथ अपनी भैंस से आराम करता है। अगली सुबह भोला एक आश्चर्य से उठता है। पूरा गांव उसकी झोपड़ी के बाहर इकट्ठा होता है और नारे लगाता है, गांव काली गांव। एक आत्मविश्वास भरे इशारे के साथ काली केंद्र मंच पर आती है, फिर से प्रदर्शन करने के लिए तैयार। भोला मुस्कुराता है क्योंकि काली सबसे मधुर मूं गाती है।